Energy from living things. How we obtain energy from the living things. Green plants have been trapping energy from the sun for millions of years. They use energy to make sugars from carbon dioxide and water. For example, the green plants take energy from the sun and convert into a chemical energy or into a different form of energy. For example, plants make the sugars from carbon dioxide and water. Carbon dioxide and water react with each other and they form a sugar, that is a glucose. So this process is called photosynthesis. So this process takes place in the leaf of the plants, which is called the photosynthesis. There are a number of ways of releasing the energy in plants. So we can think of plant as a renewable energy sources. So plants are the renewable energy sources because they are the natural sources of obtaining the energy. For example, they are natural source. They use the process of photosynthesis to obtain the sugars, that is a form of energy. So plant is a renewable energy sources. Number next is the biomass. What is the bio? Bio means related to a living things. So any materials that is form the living things are called the biomass. Biomass is a short for biological masses. So it is a word that applies to all living materials. So biomass is a for a biological mass means related to a living organism, so it is applied to all living materials. So by using a different biomass or from plants or from animal waste, we can use these wastes to produce energy. What wood is a renewable energy, renewable fuels. वुड हमारे पास क्या है, रिन्यूएबल फ्यूल है, बिकॉज वुड क्या है, हमारे पास एक नेचुरल सोर्स है. तो हम जब उसमें वुड को क्या करते हैं, बर्न करते हैं तो हमारे पास फ्यूल प्रोड्यूस होता है. तो उसकी वजह से क्या होता है, जब हमारे पास वुड जो होती हैं, ये फॉरेस्ट डिफरेंट हैं, उनमें जो होते हैं, जब न्यू प्लांट्स जो होते हैं उनको हम क्या करते हैं, न्यू प्लांट्स क्रिएट कर मतलब प्लांट करते हैं उनमें, और जो पुराने होते हैं उनको जब कट डाउन करते हैं तो उसकी जगह न्यू प्लांट ग्रो होते हैं. तो इसका मतलब दीज आर आल्सो रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज. In a well-managed forest, new trees are planted as other are cut down. Rooting plants and animal waste produce a heat energy. The energy is released by the microbe as they digest plant materials. अब क्या होता है, प्लांट मटेरियल जो डिफरेंट रूट्स में मतलब कल सड़ जाता है, क्या इस तरह का डिके हो जाता है, तो एनिमल वेस्ट और वो रूटिंग प्लांट से जो हमारे पास मटेरियल होता है, मीन इट्स रिलेटेड टू ऑल लिविंग थिंग्स. सो दीज आर एनिमल वेस्ट एंड रूटिंग प्लांट्स आल्सो यूज टू प्रोड्यूस अ हीट एनर्जी. द एनर्जी इज रिलीज बाई माइक्रोव एज दे डाइजेस्ट प्लांट मटेरियल. वो प्लांट मटेरियल जो होगा उसको कौन डाइजेस्ट करता है, माइक्रोव डाइजेस्ट करते हैं. जब वो माइक्रोव डाइजेस्ट करते हैं तो ये कन्वर्ट कर देते हैं इंटू डिफरेंट फॉर्म ऑफ एनर्जी. For example, look at this. This is a biogas generator produce methane from a cow slurry. Cow slurry को हम use करते हैं और उससे हम क्या produce करते हैं, methane gas use करते हैं. This is a biogas generator. By using this cow slurry we can produce a methane gas. In a next page we can study the method how to we produce a methane gas by using this cow slurry. रूटिंग बायोमास आल्सो प्रोड्यूस मिथेन नेचुरल गैस. अब हमारे पास क्या मिथेन क्या, हमारे पास एक नेचुरल गैस है, नेचुरल गैस में मिथेन हमारे पास प्रोड्यूस होती है स्मॉल कंसंट्रेशन ड्यू टू विच. जब हमारे पास गैस लीक होती है तो उसकी स्मेल आती है, दिस इज ड्यू टू द मिथेन. सो रूटिंग बायोमास आल्सो प्रोड्यूस, अब बायोमास को जब हम रूट करते हैं तो उसकी वजह से हमारे पास क्या होती है, एनर्जी प्रोड्यूस होती है, मिथेन गैस जो है वो प्रोड्यूस होती है. ठीक है, इन अ मॉडर्न सीवेज सिस्टम्स द गैस इज़ कलेक्टेड एंड यूज एज अ फ्यूल. अब मॉडर्न सीवेज सिस्टम में क्या होता है, सीवेज सिस्टम से अब हम लोग क्या करते हैं, गैस को कलेक्ट किया जाता है और उसको फिर एज अ फ्यूल यूज़ किया जाता है. हाउ, बाय यूजिंग अ बायोगैस जनरेटर. मैनी विलेजेस ऑल ओवर द वर्ल्ड हैव अ बायोगैस जनरेटर. एनिमल्स एंड द प्लांट्स वेस्ट इज पुट इनटू अ टैंक विद अ लिड. अब क्या किया जाता है, बायोगैस जनरेटर में एनिमल और प्लांट वेस्ट को क्या किया जाता है, रखा जाता है, फिर उसको क्या किया जाता है, ऊपर से को लिड के साथ कवर कर दिया जाता है. ठीक है, एज द माइक्रोव्स डाइजेस्ट द वेस्ट मिथेन इज कलेक्टेड एंड यूज्ड एज अ फ्यूल. माइक्रोव जब उनके ऊपर अटैक करते हैं तो उनको डाइजेस्ट कर देते हैं, एज अ रिजल्ट हमारे पास क्या होती है, मिथेन गैस प्रोड्यूस होती है विच इज कलेक्टेड एज अ फ्यूल फॉर हीटिंग और कुकिंग, जो फिर हीटिंग और कुकिंग के लिए यूज़ होती है. ठीक है, तो दिस इज हाउ वी यूज अ बायोमास टू प्रोड्यूस द एनर्जी. द नेक्स्ट इज द प्रोसेस दैट इज अ फर्मेंटेशन. The sugar made by plants can be changed into alcohol by using a yeast. This process is called fermentation. What is the fermentation? Fermentation एक ऐसा process है जिसमें हम क्या करते हैं,
जो एनिमल्स जो प्रोड्यूस करते हैं ग्लूकोज इन द फॉर्म ऑफ शुगर, उसको हम क्या करते हैं, यीस्ट कर देते हैं, मीन्स कि उसके अंदर हम लोग ऐसा केमिकल डालते हैं जो हमारे पास क्या आ जाता है, उसको यीस्ट कर देता है, और फिर उस प्रोसेस से हमारे पास क्या प्रोड्यूस होता है, अल्कोहल प्रोड्यूस होता है, जिस प्रोसेस को हम कहते हैं फर्मेंटेशन। अब हाउ अल्कोहल इज प्रोड्यूस बाई यूजिंग फर्मेंटेशन, अल्कोहल विल बर्न एंड सो इट कैन बी यूज एज अ फ्यूल। अल्कोहल को जब हम बर्न करते हैं तो हमारे पास क्या यूज़ होता है, एज अ फ्यूल यूज होता है। इन सम पार्ट ऑफ द वर्ल्ड फॉर एग्जाम्पल ब्राज़ील स्पेशल क्रॉप सच इज द शुगर केन्स आर ग्रोन स्पेसिफिकली टू मेक अल्कोहल। कुछ पार्ट ऑफ द वर्ल्ड में ऐसे होता है कि शुगर केन जो हमारे पास गन्ना होता है उसको क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो किया जाता है उस क्रॉप को, ताकि उससे हम क्या प्रोड्यूस कर सकें, अल्कोहल प्रोड्यूस कर सकें। अब हम देखेंगे अल्कोहल हम कैसे प्रोड्यूस करते हैं बाई यूजिंग अ शुगर केन। दिस इज़ अ शुगर केन, शुगर केन को पीसेज में हम लोग क्रश कर देते हैं, पीसेज में जब उसको क्रश करते हैं तो फिर क्या किया जाता है, उसको उसका जूस बनाया जाता है। जब जूस बना दिया जाता है तो उसको जूस को हम फिल्टर करते हैं और उसको हीट करते हैं। फिर हीट करने के बाद और फिल्टर करने के बाद हमारे पास क्या होता है, जो फिल्टर होता है उसको वो एज अ क्रिस्टल जो होता है हमारे पास यूज़ होती है क्रिस्टल शुगर, और जो हमारे पास अनफिल्टर्ड रह जाता है अनक्रिस्टलाइज जो होता है उसको हम क्या करते हैं, उसके अंदर फर्मेंटेशन कर दी जाती है बाई यीस्ट कुछ दिनों के लिए। इसको हम लोग फर्मेंटाइज कर देते हैं और उसके अंदर क्या यीस्ट कर देते हैं, उसकी वजह से क्या होती है, उसकी वजह से हमारे पास क्या प्रोड्यूस होता है डिस्टिल, और हमारे पास वाइन से क्या प्रोड्यूस कर देता है डिस्टिलेशन के प्रोसेस के बाद हमारे पास क्या प्रोड्यूस हो जाता है, अल्कोहल प्रोड्यूस हो जाता है। ठीक है, दिस इज़ हाउ वी प्रोड्यूस द अल्कोहल बाय यूजिंग द शुगर केन। ठीक है, शुगर केन ग्रोज वेरी क्विकली एंड शुगर इट कंटेन इज़ वेरी इजी टू फर्मेंट। अब शुगर केन जो होता है वो बहुत जल्दी क्विकली ग्रो करता है, और उससे जो शुगर प्रोड्यूस होती है वो उसको बहुत ईजिली हम लोग फर्मेंट कर सकते हैं। द अल्कोहल इज प्रोड्यूस इज मिक्स विद द पेट्रोल। अब वो जो अल्कोहल इस शुगर केन से प्रोड्यूस हुआ, ये अल्कोहल, इस अल्कोहल को मिक्स कर दिया जाता है पेट्रोल, पेट्रोल मिक्स किया जाता है, और फिर वो कार्स वगैरह और लॉरीज वगैरह यूज़ करती हैं एज अ फ्यूल। हाउ डू लिविंग थिंग्स यूज इनर्जी। ग्रीन प्लांट्स मेक देयर ओन फूड ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस। दिस प्रोसेस चेंजेस द एनर्जी इन सन लाइट टू फूड एनर्जी। अब ग्रीन प्लांट्स को अपना फूड खुद प्रिपेयर करते हैं बाई प्रिपेयरिंग द शुगर, सो दिस कन्वर्ट सन लाइट एनर्जी इन टू फूड एनर्जी। एनिमल्स गेट देयर फूड एनर्जी बाई ईटिंग अदर लिविंग थिंग्स यूज एज देयर फ्यूल्स टू प्रोवाइड एनर्जी फॉर एवरी एक्टिविटी दे डू। अब लिविंग थिंग्स क्या, दूसरे लिविंग थिंग पे क्या जो डिपेंड करते हैं, उनको यूज़ करते हैं एज अ सोर्स ऑफ फूड, सो इट्स मीन्स डैट दिस, उससे फिर वो दिस फूड इज़ यूज एज अ फ्यूल टू डू डिफरेंट एक्टिविटीज। मेजरिंग द अमाउंट ऑफ एनर्जी स्टोर इन अ फूड। अब हम कैसे मेजर कर सकते हैं कि हमारी किसी भी फूड में कितनी अमाउंट ऑफ एनर्जी प्रेजेंट है। ठीक है, द डायग्राम शोज, दिस इज़ अ डायग्राम, दिस इज़, इसमें क्या होगा, हमारे पास जो फूड है उसको हम क्या करेंगे, बर्न करेंगे। फूड को बर्न करने के बाद हमारे पास फूड को बर्न करने से पहले भी हमने उसका टेम्परेचर, सॉरी, फूड को बर्न करेंगे, जो बर्न करने का, जब शुगर है इसको बर्न किया जा रहा है, जब शुगर को बर्न करेंगे उसके ऊपर हमने टेस्ट ट्यूब ले लेनी है, टेस्ट ट्यूब में थर्मामीटर डाले हैं, थर्मामीटर क्या करेगा, टेम्परेचर को मेजर करेगा वाटर का। अब हमने बिफोर इसको हीट करने से पहले वाटर को भी टेम्परेचर मेजर कर लेना है, और फिर हीट करने के बाद भी टेम्परेचर को मेजर कर लेना है। ठीक है, जब हम जैसे शुगर को बर्न करेंगे तो अब हम इसमें थर्मामीटर मेजर कर लेगा टेम्परेचर इसका कितना है, तो फिर हम बाय यूजिंग द फॉर्मूला वी कैन डिटरमिन द अमाउंट ऑफ हीट स्टोर्ड इन अ फूड। एज अ फूड बर्न इट रिलीज एनर्जी एज अ हीट, दिस एनर्जी हीट पासिस इन टू अ वाटर कॉजिंग द टेम्परेचर टू राइज, द मोर एनर्जी देर इज इन अ फूड द वार्मर द वाटर इट विल बी। अब हमारे पास क्या होगा, फूड को बर्न किया जाएगा और उसको क्या किया जाएगा, वो एनर्जी फिर एज अ हीट पास होगी इस वाटर में, वाटर क्या हो जाएगा, वार्म अप हो जाएगा। वाटर जितना ज़्यादा वार्म अप होगा उसका मतलब है उतनी ज़्यादा एनर्जी उस फूड के अंदर प्रेजेंट है हमारे पास। सो दे आर डिफरेंट फूड्स डैट, इसमें क्या है, मास ऑफ वाटर कितना, डिफरेंट फूड में मास ऑफ वाटर कितना है, मास ऑफ फूड कितना है, टेम्परेचर ऑफ वाटर बिफोर हीटिंग कितना था, और आफ्टर हीटिंग उसमें जब फिनिश हुआ तब उसका टेम्परेचर कितना था, फिर दोनों को माइनस करके हमारे पास क्या आ जाएगा, फाइनल राइजिंग टेम्परेचर। सो दिस इज अ शुगर पीनट और ड्राइड ब्रेड का हमारे पास डिफरेंट अमाउंट्स दी हुई हैं। ठीक है, अब हम कैलकुलेशन कैसे, वो अमाउंट ऑफ हीट जो है उसको, एनर्जी को हम फाइंड आउट करेंगे कितनी एनर्जी प्रेजेंट है फूड में, किस तरह, बाय यूजिंग द फॉर्मूला गिवन बिलो इट इज पॉसिबल टू कैलकुलेट द अमाउंट ऑफ एनर्जी इन द फूड। किस तरह, एनर्जी, एनर्जी का यूनिट है जाउल्स, तो एनर्जी को हमेशा हम किस में करते हैं, जाउल्स में। ठीक है, द
तो मास ऑफ वाटर, हमने जितना मास ऑफ वाटर लिया होगा वो ग्राम्स में हमने लिखना है, ठीक है। एंड 4.2 हमारे पास यहाँ पे कांस्टेंट है। एंड राइज इन टेम्परेचर, राइज इन टेम्परेचर इन डिग्री सेल्सियस, राइज इन टेम्परेचर क्या होगा, बिफोर हमने टेम्परेचर वाटर को वाटर को हीट अप करने से पहले टेम्परेचर और हीट करने के बाद जो टेम्परेचर होगा दोनों को कंपेयर करना है और फिर माइनस करके जो हमारे पास आ गया फाइनल, डेट इज़ अ राइज इन टेम्परेचर। मास ऑफ वाटर 4.2 और फिर राइज इन टेम्परेचर जो है उसको हम रिटर्न करना है डिवाइडेड बाई हमारे पास कितना है मास ऑफ फूड कितना है वो भी ग्राम्स में लेना है। फिर इन सब को मल्टीप्लाई कर डिवाइड करेंगे मास ऑफ फूड से तो हमारे पास जो एनर्जी आएगी डैट इज़ द एनर्जी स्टोर्ड इन अ फूड इन अ जाउल्स, ठीक है। सो दिस इज़ हाउ वी कैन कैलकुलेट द अमाउंट ऑफ एनर्जी स्टोर्ड इन अ फूड। सो योर चैप्टर नंबर 3 इज कम्प्लीटेड, एनर्जी रिसोर्सेज।